الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال معزز ذمہ داران حضرات مسجد حضا کے ذمہ داران جماعت اور جمعیت کے ذمہ داران اور اس پروگرام کو رچنے والے اس پروگرام کو ارینج کرنے والے حضرات اور سب سے بڑھ کر اس پروگرام میں شرکت کرنے والے شریک ہونے والے جو طلبہ ہیں بزرگ ہیں سامعین ہیں داعی کے اوصاف ایک آدمی جو اللہ کے راستے میں دعوت دیتا ہے اس کے اندر کون سی کوالٹیز کون سے اوصاف ہونے چاہیے مجھے اس چیز پر کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں میں اپنی بات پر آنے سے پہلے آپ بھائیوں سے ایک بات بولنا مناسب سمجھتا ہوں کچھ موقع ایسے ہوتے ہیں عقل مند حضرات اس کا پورا فائدہ اٹھاتے ہیں اور وہ مواقع بار بار نہیں آتے اسے آپ اپرچونیٹیز کہہ لیجئے اللہ کی طرف سے وہ کبھی کبھی ملتے ہیں دنیاوی اعتبار سے آپ اسے بہت امپورٹنٹ دیتے ہیں اور یہ جو مواقع ہیں یہ جو اپارچونیٹیز ہیں یہ اخروی اعتبار سے اس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے دیر از نو ریپلیسمنٹ آف دس کیوں جو علماء اکرام کل سے آپ کو بیانات کر رہے ہیں دروس دے رہے نا پورے ساؤتھ انڈیا میں کم سے کم یہ تو پکا ہے جنوبی ہندوستان میں کوئی بھی کانفرنس ان کے بغیر نہیں ہوتا ہے لوگ ان کا نام لینے کے لیے ان کو بلانے کے لیے بہت پہلے سے ان کا وقت پوچھتے ہیں آپ بڑے خوش نصیب ہیں آپ بڑے لکی ہیں ان میں سے کچھ علماء اکرام نے تین تین سیشن تمہارے لیے ہیں جن کی 30 منٹ کی تقریر کے لیے جنہیں علی گڑھ بلایا جاتا ہے جنہیں رام لیلا میدان دلی بلایا جاتا ہے وہ تمہارے سامنے آ کر 3 درس دیے ہیں الحمدللہ اور آپ خوش نصیب ہیں آپ کو معلوم ہونا چاہیے ایک عالم ایسے بھی آپ کو آج درس دیے جو مدینہ منورہ میں 1400 نمبر کو 1398 لے کر آئے آؤٹ آف 200 کنٹریز میں دیر از میسور یونیورسٹی میں نہیں آؤٹ آف 200 کنٹری کے بچے پڑھتے ہیں ان میں ان کے نمبر رہے 1398 تو ان کو ایک اوارڈ دیا گیا جائزت المدینہ کیا نام اس کا اردو ترجمہ انگریزی ترجمہ ہوتا ہے اوارڈ آف دا مدینہ سال میں ایک ہی بچے کو دیا جاتا ہے وہ اور وہ جسے اوارڈ دیا گیا ہے انہوں نے آج تمہیں 3 سیشن لیا ہے آپ خوش نصیب نہیں آپ خوش نصیب نہیں ہیں جنہیں لیکچر مدینے کے لیکچرر کلاس میں آ کر ایسا پیپر دکھا کر کہتے ہیں یہ ہوتا ہے ایگزام ایسا لکھا جاتا ہے ایگزام جیسا انہوں نے لکھا ہے اور عمر آباد سے ایک میگزین نکلتی ہے اس میگزین میں ایک ٹاپک لکھا جاتا ہے عبدالعظیم کی فوز عظیم کیا لکھا جاتا ہے کیا لکھا جاتا ہے جی ہاں یہ لکھا جاتا ہے باقاعدہ ہمیں ہمارے اطراف کے لوگوں کے بارے میں نالج نہیں ہے ہم لائٹلی لے لیتے ہیں ابھی جو کر کے گئے بدیع الزماں صاحب یہ سعودی عرب کے اندر ان کے لیکچر ہوتے ہیں ہندوستان تو ہندوستان بڑے بڑے علماء جید علماء اکرام کا انتظام آپ لوگوں کے لیے کیا گیا ہے جو مقرری بھی ہیں مدرس بھی ہیں مربی بھی ہیں اگر تقریری میدان میں چھوڑا جائے بہترین تقریر کریں گے درس میں چھوڑا جائے بہترین درس دیں گے تربیت میں
छोड़ा जाए बेहतरीन तरबियत करेंगे। कल शाम तक और तुम्हारे पास टाइम है। जो जो लोग आने वाले हैं आपसे मेरी गुजारिश है, डोंट वेस्ट एक्सेट्रा एक्सेट्रा, डोंट वेस्ट, क्या क्या वेस्ट नहीं करना है, टाइम वेस्ट मत करो, ये जिंदगी भर काम आएंगी एक एक बातें। जो भी बोला जा रहा लिखो उसे। हजरत अबू हुरैरा ने नबी से कहा सल्लल्लाहु, आपकी जबान से बहुत सुनता हूं याद नहीं रहता, क्या करूं। लिकुल्ली शैइन आफतुन व आफतुल इल्मी अन्निसियान, हर चीज की एक आफत है और इल्म की आफत है भूल जाना, भूल जाते हैं। दो दिन पहले कल का जुमा क्या हुआ याद नहीं आता, कभी कभी गुज़िश्ता हफ्ता क्या जुमा हुआ याद नहीं आता। अल्लाह के नबी बहुत सारी चीजें सुनता हूं याद नहीं रहती, करना क्या है। अय्यिद हो बिल कलम, क्या कहा, क्या कहा, कलम से उसकी मदद लिखो जी। मौलाना अबुल कलाम आजाद के बारे में आता है, आजाद की कहानी, आजाद की जबानी, इस किताब को अगर आप पढ़ेंगे, कभी कुरान की आयत याद नहीं होती थी, तीन बार लिखते उसे, कोई आयत ऐसी आ जाती जल्दी याद नहीं होती, तीन तीन बार लिखते, लिखने से कुरान की आयत याद हो जाती। अल्लाह हू अकबर, अल्लाह ने अजीब लिखने में बरकत रखी है। इसलिए आज ये जो दर्स चल रहा है ना अबू बकर मस्जिद अबू बकर मैसूर में, इसके नोट्स पूरी जिंदगी भर तुम्हारे पास होने चाहिए इंशाल्लाह। अरे इतना तो बोलो, ये इल्म अलग है, सारी जिंदगी भर तुम्हारे पास रहेगा। ये तो मेरी कुछ तमहीदी गुफ्तगु थी इसके इंपॉर्टेंट के लिए कि कौन कौन उलमा आपके साथ आ रहे हैं और आपको दर्स देने की कोशिश कर रहे हैं। चलिए इसके बाद कुछ बातें मेरे मौजू के ताल्लुक से शुरू करते हैं। पहली चीज, इस उम्मत मोहम्मदिया का वजूद, इसका मकसद दावत इल्लाह है। यह उम्मत दुनिया में आई ही है दावत के लिए। कुन तुम खैरा उम्मतिन, कल से सुने होंगे आप, कुन तुम खैरा उम्मतिन, बोलिए। अच्छा एक सवाल करूं, ये जुमा का खुतबा है क्या, है ये क्या बोलते हैं इसे, ज्यादा से ज्यादा अरबी में मुहाजरा बोल सकते, एक लेक्चर, इसमें सवाल और जवाब होगा, अल्लाह के नबी की सुन्नत पर अमल होगा इंशाल्लाह। 70,000 लोग हैं बगैर हिसाब के, बगैर आदाब के जन्नत में चले जाएंगे, ये बोलकर अल्लाह के नबी उठकर चले गए, बोले नहीं कौन, आपस में गुफ्तगू शुरू, कौन भाई 70,000 लोग, कौन है 70,000 लोग जी, आपसे पूछ रहा हूं मैं, कौन है 70,000 लोग बगैर आदाब के बगैर हिसाब के जन्नत में चले जाएंगे इंशाल्लाह जी। जादू नहीं कराते, चलिए ठीक। सेकंड, टैटू नहीं बनाते, चलिए दो। तीसरा, किसी को दम नहीं करते, चलिए माशाल्लाह तीन जवाब इधर से आ गए। अल्लाह पे तवक्कुल रखते हैं माशाल्लाह जी। दाग से इलाज नहीं करते, इख्तलफ अल उलमा, नहीं उलमा में इख्तलाफ हो रहा है, ठीक है। बहरहाल आपने जबान खोली, आपने कहा, आपका शुक्रिया और आपके लिए दुआ, अल्लाह अज़्ज़ा वजल आपके इल्म में, अमल में, सेहत में, औलाद में, दौलत में, अल्लाह अहलो अयाल में अल्लाह बरकत अता फरमाए। बोलो जी, बखील बनोनों को पूरा उन्होंने लग चले गए, थमना क्या मिलता स्वयं, अजीब कौम है जी। अल्लाह खैर व बरकत अता फरमाए। जब अल्लाह के रसूल ये बोल के उठ के गए, आपस में डिस्कशन क्या हुआ जानते, साहबा ने क्या कहा, कौन है वो लोग, अल्लज़ीन सहिबू रसूल अल्लाह, अरे वो लोग हैं जो नबी के साथ रहे साहबा, अल्लज़ीन उलिदू फिल इस्लाम वलम युशरिकू बिल्लाह, ये वो लोग हैं जो इस्लाम मुसलमान पैदा हुए कभी जिंदगी में शिरक नहीं किए। ऐसा बातचीत हुई, वापस नबी आए, नबी ने आकर जो जवाब दिया, मैं अब अरबी में पढ़ता हूं, वो लोग जो बगैर आदाब के बगैर हिसाब के जन्नत में जाएंगे, अल्लज़ीन ला यरकून वला यस्तरकून वला यततय्यरून वअला रब्बिहिम मतवक्कलून, रवाहुल इमाम बुखारी जी। चार बातें नबी ने कही, अगर चार बातें आ गई, हिसाब भी नहीं आजाब भी नहीं, अल्लाह अकबर, चार बातें जिंदगी में आ गई, हिसाब भी नहीं आजाब भी नहीं, अल्लज़ीन ला यरकून, वो लोग जो दूसरों को रुकिया नहीं करते, वला यस्तरकून,
दूसरों से पढ़ो रुकिया करो करके बोलते भी नहीं, वला यततय्यरून, कभी किसी को मनहूस नहीं समझते, बदशगुनी नहीं लेते, समझते हैं, बदफाली नहीं लेते, वाला रब्बिहिम तवक्कलून, हमेशा उनका भरोसा अल्लाह की जात पर होता है, नफा नुकसान का मालिक सिर्फ अल्लाह है, ये समझने वाले लोग बगैर अजाब के बगैर हिसाब के जाएंगे। पूरी ये एक हदीस पर अगर एक घंटे का भी दर्स दिया जाए ना काफी है, बहुत सारे डाउट क्रिएट हो जाते हैं। अगर रुखिया नहीं करना है तो जो हमारे लोग कर रहे हैं क्या वो सही है गलत है, अगर नहीं करवाना है क्या सही है गलत है, बहुत सारे मसले आते हैं, मेरा मौजू वो नहीं है। मैंने शुरुआत इसलिए की है मेरे नबी करते थे ऐसा, आदमी सोचना जवाब देना, जवाब जो भी आता है उसके बाद नबी का जवाब देना। इमाम बुखारी ने बाब बांधा सही बुखारी में, बाबू तरहिल इमाम अल मसलत अला साबिही, बोलने वाले इमाम को चाहिए कि सामने वालों के सामने मसला रखे, सवाल करें। और हदीस इमाम बुखारी लेकर आए, मैं 10 बार बोला हूं इसे, बोलो जी एक दरख्त है मोमिन की मिसाल, वो दरख्त की तरह, कौन सा जी दरख्त है, वो सांस भी लेने नहीं दे रहे आप बोल दे रहे हैं माशाल्लाह। तुम ना मालूम है, अबू बकर सिद्दीक को नहीं मालूम, उमर को नहीं मालूम, उस्मान को नहीं मालूम। अबू बकर सिद्दीक कहते मेरा दिमाग जंगल को चला गया, मैं जंगल में ढूंढने लगा वो दरख्त कौन सा है, ये मेरे नबी की सुन्नत है। नबी ने सवाल किया, कोई सहाबी जवाब नहीं दे सके, खुद नबी ने जवाब दिया वो दरख्त खजूर का दरख्त है। और उसके बाद हदीस का जो टुकड़ा आता है सही बुखारी में, दरस के बाद बाहर जाने लगे, बाप की उंगली है बेटे ने पकड़ा हुआ है, बेटे का नाम अब्दुल्ला, बाप का नाम उमर है, दोनों बाहर जा रहे हैं। अब्दुल्ला इब्ने उमर ने अपने बाप से पूछा, अब्बा अल्लाह के रसूल ने सवाल किया, आपको जवाब नहीं मालूम था? उमर ने कहा नहीं मालूम था मुझे। बेटे ने बाप से कहा, उल्टा छोटा बच्चा है नबी की मजलिस में बैठता है, बेटा बाप से कह रहा मुझे मालूम था। अल्लाहु अकबर। चलते चलते उमर खड़े हो गए, जब बेटे ने यह कहा मुझे नबी के सवाल का जवाब मालूम था, हजरत उमर खड़े हो गए, कहा काश तुम जवाब दे देते, मुझे इतनी खुशी होती, इतनी खुशी होती, सारी दुनिया एक तरफ, तुम्हारा जवाब एक तरफ होता। कौन से बेटे की कामयाबी पर बाप को खुशी होनी चाहिए? उलमा इस हदीस से दलील निकालते हैं। मैंने दो मिसालें इसलिए दी, मैं भी आपसे पूछता रहूंगा, नबी की सुन्नत पे अमल करूंगा, आप जवाब देंगे इंशाल्लाह, जगह जगह पे पूछकर ही आगे बढ़ूंगा। जुमा का खुतबा होता तो वन वे ट्रैफिक होती है। आज लोग कहते हैं सारे साउथ इंडिया में बेंगलुरु मैसूर का हाईवे सबसे अच्छा है, बराबर क्या? अरे बोलो जी, इसलिए पूरे बेंगलुरु के मालदारा मैसूर में छे, कुछ तो बोलो, सारे बेंगलुरु के मालदारा मैसूर में छे। जी हां, मौके की नजाकत नहीं, मौका सुभान अल्लाह, आने जाने का सिलसिला रहेंगे बहुत अच्छी बात है इंशाल्लाह। मैं सबसे पहली चीज, इस उम्मत के वजूद का मकसद, अल्लाह ने यह उम्मत जो इस दुनिया में पैदा किया है, मकसद ही दावत है। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरीजत लिन्नास, तुम सबसे बेहतरीन उम्मत हो, तुम्हें दूसरों के लिए बनाया गया है। अल्लाह अकबर, तुम्हें लोगों के लिए बनाया गया। उखरीजत लिन्नास, तामुरून बिल मारूफ व तन्हौना अनिल मुनकर, तुम्हारा काम है अमर बिल मारूफ करना और मुनकर से रोकना। मेरा पहला सवाल आज का है और मैं इसका इनाम दूंगा इंशाल्लाह। मुझे किसी साहेब ने गिफ्ट किया है इतर का बोतल, वो इतर का बोतल आपको इनाम में दूंगा मैं इंशाल्लाह। मारूफ किसे बोलते हैं और मुनकर किसे बोलते हैं? मैं एक किताब लेकर आया हूं तुम्हारे पास, ये रियाजुस सालिहीन है और इस किताब की हदीसों की तखरीज शेख अल्बानी ने किया है और इसकी शरह शेख बिन बाज और शेख इब्ने उसैमिन ने किया है। जी, इसकी शरह किसने की है? शेख बिन बाज और शेख इब्ने उसैमिन रहमहुमुल्लाह ने किया है और हदीसों की तखरीज शेख अल्बानी ने की है। तीनों नाम आप यहां पढ़ सकते हैं। इन्होंने मारूफ का माना बयान किया है, मुनकर का माना, अगर तुम्हारा जवाब इनके जवाब से मेल खा गया तो तुम सही जवाब दे रहे हो, अगर तुम्हारा जवाब इनके जवाब से मेल नहीं खाया तो तुम गलत जवाब दे रहे हो। जी, मारूफ किसको बोलते हैं? पूछू नहीं, बोलता चला जाऊं। हेली नीवे हेली एन माड़ बेकंत, एन माड़ना हेली, वन वे इला टू वे? टू वे इंशाल्लाह। मारूफ किसे बोलते हैं, मुनकर किसे? ये हमारा काम है, हमारे वजूद का मकसद है ये। या दर्स के आखिरी में सोचते रहे इंशाल्लाह।
इस किताब के बारे में इब्ने उसैमीन रहिमहुल्लाह का जुमला है, या क्या बोलते हैं उसे, कवर पेज ना, कवर पेज के ऊपर इब्ने उसैमीन लिखते हैं, قال العلامة ابن عثيمين هذا الكتاب العظيم النافع الذي ينتفع به المسلمون في اقطار الدنيا كلها العامة وطلبة العلم وهذا الكتاب من ابرك ما رايت من الكتب في انتفاع الناس به مما يدل على حسن نية مؤلفه رحمه الله عليه। बड़ा जबरदस्त जुमला है, दुनिया के बड़े आलिमों में से एक हैं इब्ने उसैमीन रहिमहुल्ला। कितना अच्छा जुमला है, ये बड़ी किताब है, अन्नाफे नफा पहुंचाने वाली है, सारी दुनिया में मैंने देखा है, ये उलमा को भी नफा पहुंचाती है, तलबे इल्म भी इससे फायदा उठाते हैं, स्टूडेंट भी और आम अवामुन नास भी इस किताब से इस्तिफादा पहुंचाते हैं। इससे इसकी जो बरकतें हैं, मैंने तमाम किताबों में जो बरकतें हैं मैंने देखा, इसकी बहुत सारी बरकतें, सुभान अल्लाह। बड़ी अच्छी किताब है, घर में पढ़ा कीजिए इसे इंशाल्लाह, पढ़ा कीजिए, इसका दरस रखिए घर में इंशाल्लाह ताला। आगे मैं बढ़ता हूं, पहली चीज मैंने बोला नहीं, जवाब नहीं बोला, आगे बोलूंगा। मारूफ किसे बोलते हैं, मुनकर किसे बोलते हैं, ठीक है, दिमाग में रखिएगा इंशाल्लाह ताला। दूसरी चीज, इस उम्मत की कामयाबी अल्लाह ने दावत इल्लाह में रखी है। अगर कामयाब होना चाहते हो तो दावत दो, सुभान अल्लाह। वलासर, पढ़ते जाओ, इन्नल इंसान लफी खुसर इल्लल्लज़ीना आमनु वअमिलुस्सालिहात वतवासौ बिलहक, सुभान अल्लाह। चार चीजें जिसमें है वो कामयाब, वरना अल्लाह खुद खसम खा के कह रहा है इंसान नाकाम है, सिवाय इनके जो ईमान लाए, नेक अमल करे, एक दूसरे को हक की वसीयत किए, एक दूसरे को सब्र की वसीयत किए। जी हां, दूसरी चीज, अगर कामयाब होना चाहते हो तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें दावत देनी पड़ेगी। तीसरी चीज, खाली पॉइंट्स में चलते हैं, अल्लाह तबारक व तआला को सबसे पसंदीदा बात कौन सी है, अल्लाह को सबसे पसंदीदा बात कौन सी है, ومن احسن قولا ممن دعا الى الله, उससे बेहतर बात किसकी है, उससे बेहतर बात किसकी है जो लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाए। ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا, आ गया मैं अपने मौजू पर, और खुद नेक अमल करे, وقال انني من المسلمين, और ये कहे कि मैं मुसलमानों में से हूं। मैं इस आयत की शरह जो है, इब्ने कसीर का एक जुमला पढ़ता हूं, इस आयत की शरह में अमल करेंगे, उससे बेहतर बात किसकी है जो लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाए। मेरे साथ बोलो, उससे बेहतर बात किसकी है जो लोगों को, हय्या अलस्सलाह, हय्या अलल फलाह, क्या माना है उर्दू में इसका, कौन बुला रहा है ये, कौन बुला रहे हैं, जी कौन, मुअज्जिन, सुभान अल्लाह। इस आयत की शरह में इब्ने कसीर ने लिखा है, हजरत उमर कहा करते थे, अगर मैं खलीफा नहीं होता तो मैं मुअज्जिन हो जाता। मुअज्जिन की इतनी फजीलत है, कुरान की इस आयत की रोशनी में मुअज्जिन की इतनी फजीलत है, अगर मैं खलीफा नहीं होता तो मेरी ख्वाहिश थी कि मैं मुअज्जिन हो जाता। टॉपिक बदल जाएगा, मुअज्जिन की अहमियत, इमाम उस उधर चला जाएगा, मुअज्जिन की कदर कीजिएगा इंशाल्लाह। मगर हमारा मौजूद दावत है, हम दावत पर रहते हैं, सबसे बेहतरीन बात जो अल्लाह को पसंद है वह दावत इल्लाह है। कितनी बातें मैंने कही, कितनी कही, रिपीट करो, रिपीट करो, नहीं है यह कौम सुधरेगी नहीं जी। इस उम्मत के वजूद का मकसद दावत, सुभान अल्लाह, इस उम्मत की कामयाबी दावत में है। तीसरा, सबसे पसंदीदा बात अल्लाह अज़्ज़ वजल को जो है वो दावत इल्लाह है। चौथी बात, सारे नबियों का मिशन, सारे अंबिया दुनिया में आने का मकसद दावत इल्लाह है, सुभान अल्लाह। कितनी बातें हुई, चार बातें हुई। मैं शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह का एक जुमला पढ़ता हूं, सारे स्टूडेंट से मेरी गुजारिश है आप ये लिखेंगे इंशाल्लाह, इसे लिखिएगा इंशाल्लाह। قال الشيخ الاسلام ابن تيميه رحمه الله المقصود بخلق الخلائق, बोर्ड है मतीन, लिख दो इसको, इसको लिखो, المقصود بخلق الخلق بخلق الخلق خلائق وانزال الكتب, वो लिखेंगे आप, देख के लिख लीजिए उसे, وانزال الكتب وارسال الرسل, المقصود بخلق الخلائق وإنزال الكتب وإرسال الرسل,
ان يكون الدين كله لله وهي دعوه الخلائق الى خالقهم سبحان الله. میں چاہتا ہوں آپ اس جملے کو لکھیں اور آپ اس جملے کو یاد کر لیں انشاءاللہ، مجلس برخاست ہونے سے پہلے یاد کریں. کون یاد کریں گے؟ یہ میری مجلس ہونے سے پہلے یاد کریں گے آپ یہ جملے کو. ایک بار اور میں پڑھتا ہوں، المقصود بخلق الخلائق وانزال الكتب وارسال الرسل ان يكون الدين كله لله وهي دعوه الخلائق الى خالقهم. چلیے میں اس کا ترجمہ بولتا ہوں. ساری مخلوق کو پیدا کرنے کا مقصد، ساری کتابیں، صرف قرآن نہیں، ساری کتابوں کے اتارنے کا مقصد، سارے رسولوں کے آنے کا مقصد یہ ہے کہ دین اللہ کے لیے ہوگا. وہ دعوت اللہ ہے، مخلوق کو اللہ کے ساتھ جوڑا جائے. کیا کام ہے بولو؟ کیا کام ہے؟ مخلوق کو اللہ کے ساتھ جوڑا جائے. ایک بات میں بتا کر صفات پر آتا ہوں، داعی کے صفات پر انشاءاللہ آتا ہوں. وقت کب تک ہے فاروق صاحب؟ ایک گھنٹہ ٹوٹل؟ چلیے ٹھیک ہے. تھک تو نہیں جائیں گے یہ بچے؟ کب سے سن رہے ہیں؟ کب سے سن رہے ہیں آپ لوگ؟ فجر، بچہ تھک گیا ہے، فجر سے سن رہا ہوں میں. اب تو چھوڑ ڈالو کم سے کم ہم نا جی. کیا بیٹے سنیں گے آپ؟ سنتے ہیں؟ ہم کوشش کریں گے 5:45 پہ ختم کریں گے. اگر تمہاری میری بیٹری دونوں کی چارج رہی تو آگے بڑھیں گے. کیا بولتے ہیں؟ نہیں، اس لیے کہ سائنس یہ کہتی ہے کوئی بھی سبجیکٹ 45 منٹ سے اوپر نہیں ہونا چاہیے، اگر ہوا تو وہ دماغ میں نہیں بیٹھتا بولتے ہیں. جی ہاں، 45 منٹس کے اوپر جو آتا ہے، یہ جو دماغ میں جاتا نا، وہ ایک پتھر آپ مارتے دیکھو پانی میں، اس میں ویوس بنتے ہیں، وہ ویوس بن کر سنبھلنے کے لیے ذرا ٹائم لگتا، پھر دوسرا مارنا، یہ ایک سبجیکٹ ہوا دوسرا آ گیا تو پھر دو ویوس مل جائیں گے. اس لیے تھوڑا ٹائم دینا ہے بیچ میں. کوشش کریں گے انشاءاللہ، مجھے بھی فائدہ ہو اور آپ کو بھی فائدہ ہو. جو جملہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ کا ہے، بہت بڑا جملہ ہے، سارے مخلوق کو پیدا کرنے کا مقصد نمبر ون، ساری کتابوں کے اتارنے کا مقصد نمبر دو، سارے رسولوں کو بھیجنے کا مقصد نمبر تین یہی ہے کہ اللہ کی دعوت ہو، اللہ کے دین کی دعوت ہو، مخلوق کو خالق کے ساتھ جوڑا جائے، یہی کام ہے سبحان اللہ. یہ کچھ اہمیت ہے. ایک چیز میں آپ کو بتاؤں گا، شاید علماء نے کہا ہوگا، کل میرے جمعہ کی تقریر کا عنوان تھا یہ. جی ہاں، آج ہم لوگ دعائیں مانگ رہے ہیں، آپ سب غور سے سنیں گے آپ یہ. اللہ فلسطین میں بچا لے. بچ رہے ہیں کیا؟ سچ بولو، بچ رہے ہیں کیا جی؟ ہاں بول رہا ہے بچہ، یہ بچ رہے ہیں. فلسطین میں ہم دعائیں مانگ رہے ہیں، اللہ بچا لے. بچ رہے ہیں؟ ظلم رک رہا ہے؟ دنیا کے کونے کونے میں ظلم ہو رہا ہے، رک رہا ہے؟ کیوں نہیں رک رہا ہے؟ مکے کے امام صاحب ہر جمعہ میں دعا مانگتے ہیں، مدینے کے امام صاحب دعا مانگتے ہیں، تاخیراتوں میں دعائیں چل رہی ہیں، سجدوں میں دعائیں چل رہی ہیں. شروع میں قنوت نازلہ چلا، سبحان اللہ، مسجدوں میں قنوت نازلہ. کیا یہ ظلم رک گیا؟ میرا سوال ہے، دو طرف بچے ادھر لکھ رہے ہیں بھی، مجھے سن رہے ہیں بھی، بیٹے چھوڑ ڈالو، میرے طرف دیکھو انشاءاللہ، تمہاری کاپی لا کر دو، میں لکھ کر دیتا ہوں انشاءاللہ، مجھے دیکھو. ظلم رکا کیا؟ کیوں نہیں رکا؟ ہماری دعائیں قبول ہو رہی نہیں ہو رہی؟ ارے بھائی بولو. کل کے میرے جمعہ کا عنوان ہی یہی تھا، ہماری دعائیں بے اثر کیوں؟ ہماری دعائیں کس وجہ سے دعا قبول نہیں ہو رہی ہے؟ دعائیں بے اثر کیوں ہیں؟ اس کے اسباب کیا ہیں؟ نا میرے نبی نے اسباب بتائے ہیں، آپ یہ کرو گے تو کبھی دعا قبول نہیں ہوگی. سبحان اللہ، اتنی دعائیں مانگے جا رہی ہیں. ایک بات دماغ میں بٹھا لو، اچھے سے بٹھا لو، وہ یہ ہے انفرادی طور پہ ہماری دعائیں قبول ہو رہی ہیں. اللہ مجھے اچھا بنا دے، میرے بچے کو اچھا کر دے، بچی کی اچھی جگہ شادی کر دے، بیمار کو شفا دے دے، انفرادی طور پہ ہم دیکھ رہے ہیں دعائیں قبول ہو رہی ہیں. اجتماعی طور پہ ساری امت کے لیے اگر ہم دیکھ رہے ہیں ہماری دعائیں قبول، ارے بولو کیوں نہیں ہو رہی ہیں؟ کیوں نہیں ہو رہی ہیں؟ 10 سے زیادہ اسباب ہیں میرے نبی نے گنائے ہیں، اس کی وجہ سے نہیں، اس کی وجہ سے نہیں. اس میں سے 7-8 تو کل کے جمعہ میں بول چکا ہوں، ایک آج بولوں گا انشاءاللہ. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، اگر حدیث سنے ہیں تو آپ ہاتھ اٹھائیے، ہم حدیث سنیں کل سے آج تک، لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْهَؤُنَّ عَنِ الْمُنْكَرِ أَوْ لَيُوشِكَنَّ اللَّهُ أَن يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عَذَابًا مِنْ فَوْقِكُمْ
ثم لتدعنه فلا يستجاب لكم. लगातार अमर बिल मारूफ, नेकी का हुक्म देते रहो, बुराई से रोकते रहो, दावत का काम अगर नहीं करोगे, दावत का काम अगर नहीं करोगे, छोड़ दोगे, अल्लाह तुम्हारे ऊपर अजाब मुसल्लत करेगा। अजाब की एक शक्ल होगी, जालिम बादशाहों को तुम्हारे ऊपर अल्लाह मुसल्लत करेगा, तुम सब दुआ मांगोगे, तुम्हारी दुआ अल्लाह कबूल नहीं करेगा। एक रीजन मिला, एक सबब मिला, क्या सबब है? अरे बोलो, अब तो बोलो। अरे हर गली में काम चल रहा है हजरत, तुम्हें बोल रही काम नहीं हो रहा है। करको कश्मीर वाला बेंगलुरु को आ रहा है, बेंगलुरु वाला मैसूर को जा रहा है, मैसूर वाला कहीं और जा रहा है, आप बोल रहे हैं दावत का काम नहीं हो रहा है। जी बात सही है, बात तो सही है, सुभान अल्लाह। कैसा भाई जी, बताओ भाई, आप बोल रहे हैं दावत का काम नहीं चल रहा है। यहां तो भाई दावत का काम नबियों का काम है, दावत का काम बोलो, दिस इज द जॉब ऑफ अंबियास, दिस इज अंबियास, नबियों का जॉब है ये। किसका जॉब जी? नबियों का जॉब है ये, नबियों का काम है, नबियों का काम नबियों के तरीके पर करो तो रिजल्ट भी नबियों जैसा मिलेगा। लिख लियो जी जुमला, ये लिखो जुमला, ये काम किसका है? ये अंबिया का काम है। निसाब भी नबियों का होना चाहिए, निसाब तुम्हारा नहीं। अगर काम नबी का है तो फिर तरीका भी नबी का होना चाहिए, सुभान अल्लाह। आज वो चीज मिस हो रही है। 40 साल जाने के बावजूद भी एक आदमी, उसे नमाज की नौ शर्तें नहीं मालूम। कलीमे तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, कलीमे की 7 शर्तें नहीं मालूम। 40 साल लगाए हैं। सबसे पहली चीज यही है, दावत जैसी होनी चाहिए वैसी दावत, जैसा काम होना चाहिए वैसा काम नहीं। क्या काम है, कैसा करना है, अभी एक एक करके मैं गिनाता हूं, वो भी लिखना इंशाअल्लाह ताला। लिख लिए ये जुमला, लिख लिए, दावत नबियों का काम है, नबियों के तरीके पर करेंगे, अल्लाह वही इंशाअल्लाह कामयाबी अल्लाह ता फरमाएगा। ठीक है, ये लिख लिए। आगे आइए, जो भी दाई हैं, अल्लाह मुझे भी दाई बनाए, अल्लाह आपको भी दाई बनाए इंशाअल्लाह ताला। ठीक है, दाई बनने के लिए मदरसे में पढ़ को आना जरूरी है, बड़ा अहम मसला है, बहुत लड़ाइयां चल रही हैं इसके अंदर। जी हाँ, यूट्यूब पे जंगा चलने को है इसके ऊपर, सुभान अल्लाह। दाई बनने के लिए क्या करना है, क्या करेंगे तो हम दाई बन सकते हैं, या किसी बेहतरीन मदरसे से पढ़ना, या मदीने से फारिग होकर आना तभी हम दावत का काम करेंगे, कैसे भी क्या करना है? पहली चीज, पहली सिफत, दाई का पहला वस्फ क्या होना चाहिए, क्या रहा तो हम दावत का काम कर सकते हैं? यही है, यही मेरा उन्वान, इसी पे आ रहा हूं मैं। सबसे पहली चीज, हमारे नबी का आखिरी खुतबा, उस खुतबे का एक जुमला है, फल्युबल्लिगु शाहिदुल गाइब, फल्युबल्लिगु शाहिदुल गाइब, पढ़ो मेरे साथ, फल्युबल्लिगु अश्शाहिदुल गाइब, जो शाहिद है, जो हाजिर है, जो हाजिर नहीं है यहां, गायब है, वो मेरी बात उस तक पहुंचा दे। अल्लाह अकबर, जो यहां मौजूद नहीं है अरफा के मैदान में, जो मौजूद नहीं है, मेरी बात उन तक पहुंचा दे जो यहां हाजिर नहीं है, फल्युबल्लिगु शाहिदुल गाइब। दूसरा जुमला, ये भी मेरे साथ पढ़ो, बल्लिगु, जोर से बोलो, बल्लिगु अन्नी वलौ आया, एक भी आयत तुम्हें अगर मालूम है तुम दावत दो, सुभान अल्लाह। क्या जुमला है, तुम्हें कुरान की एक आयत मालूम है, वो एक आयत की तबलीग दूसरों तक करो, बल्लिगु अन्नी वलौ आया। अब चलिए इसी किताब में, इसको जरा जूम करके दिखाओ लोगों को, शेख अल्बानी रहिमहुल्लाह लिखते हैं, शेख अल्बानी का जुमला है, ये शर्त नहीं है, अंतकून मुतबहिरन फिल इल्म, अंतकून मुतबहिरन फिल इल्म, ये मेरा जुमला नहीं, 100 साल के बड़े आलिम का जुमला है, ये शर्त नहीं है कि तुम समंदर जैसा इल्म हासिल करो बाद में दावत का काम करो, वो दिन आएगा ही नहीं, आएगा नहीं दिन वो, ये शर्त। हां, ये शर्त जरूर है, जिस चीज के बारे में तुम दावत दे रहे हो उस चीज का तुम्हें मुकम्मल इल्म होना चाहिए, इंशाल्लाह।
मेरे जेब में पता नहीं कितने पैसे हैं मालूम नहीं, ले लेकर आया कि नहीं कि वो भी नहीं मालूम, चलो ये पेन दे डाल तू इंशाल्लाह। ये भी गिफ्ट जी, हम ना जो भी आते हैं गिफ्ट जी। नमाज की 9 शर्तें हैं, एक बच्चा कौन तो भी गिनाओ इसमें से। अब वो नमाज की, अच्छा चलो नमाज बड़ी हो गई साइड में रखेंगे, तौहीद बोले ना, तौहीद की दावत, ला इलाहा इल्लल्लाह कलिमा, उसकी 7 शर्तें हैं, आप में से कोई एक गिनाओ जी। जी चलिए मारक बारक जी जी हो गया ना, यकीन आ गया, 5 हुए, इखलास बोले क्या, इखलास ये 6 हो गए, पौना पेन आ गया है, अभी थोड़ा सा बाकी है, क्या आप निकाल लेकर दे देता हूं। ये बच्चा एक बोल दिया, वो बोल दिए, ठीक है बैठ जाइए, जज़ाकअल्लाह खैर, इनाम तो जरूर मिलेगा आपको इंशाअल्लाह ताला, आप अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। आपको अगर दावत देनी है तौहीद के बारे में, सबसे पहले तौहीद क्या है मालूम करो। आपको खुद नहीं मालूम तौहीद, कुरान उल्टा सीधा पढ़ रहे हो, जबर को जेर, जेर को जबर, अरबी की शुद्ध बुद्ध आपके अंदर नहीं है, आप उल्टा सीधा माना कर रहे हो और आप दाई बन के निकल पड़े हो, गलत हो जाएगा। मेडिकल वाले का एक मकाम है, सर में दर्द बोले तो कब तो भी गोली दे सकता है, ऑपरेशन नहीं कर सकता, वो कर सकता क्या? अब यही हो रहा है, मेडिकल खोल के वो सर्जन बन गया है, वो भी गलती है। आपको जिस चीज के बारे में इल्म है आप उसकी दावत दीजिए, जिसके बारे में इल्म नहीं है आप उसके बारे में दावत मत दीजिए, आपके लिए जायज नहीं है, दुरुस्त नहीं है। ये पहली, ये दिमाग में रख लीजिए इंशाल्लाह ताला, ठीक है। मैं उंगलियों पर गिनाता हूं, कोशिश करेंगे, जैसा मेरा टाइम मैंने बोला 5:45, वहां तक जाकर देखेंगे हम कहां तक पहुंचते हैं। उसके बाद और आप में जज्बा रहा तो मैं आगे बढ़ूंगा, मुझे लगा आप डल हो चुके हैं, वह आखिर उदावाना अनिलहमदुल्लाह चला जाऊंगा इंशाल्लाह, करंट जाता देखो वैसा चले जाता हूं मैं, सीधा सलाम करो निकल जाता हूं। पहली शर्त एक दाई के लिए क्या होना मालूम, पहले नंबर, पहला वस्फ कहो, पहली शर्त कहो, वह है इखलास। क्या चीज लिखो, ये लिखो, ये जरूरी है, इखलास है पहली चीज है ये। एक दाई का पहला वस्फ अगर कोई है कि मेरे अंदर क्या होना चाहिए, वह है इखलास। ये जो काम आप कर रहे हैं इंशाल्लाह, कौन कौन इसमें दाई बनना चाहेंगे? माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह आपको जजाए खैर दे, अल्लाह आपको जजाए खैर दे, सुभान अल्लाह। उसमें अब्दुल अजीम साहब लेक्चर देकर गए नहीं, अब्दुल अजीम साहब एक बच्चे का निकाह पढ़ाए छोटी चार मीनार में, मैं बयान किया 10-15 जगह पर, वो बोल दिया, मैं शेख भी बोले, मैं भी बोला। वो बच्चा अमेरिका में था, सुने नहीं, सुने नहीं, सुने नहीं, सुने, अमेरिका में बड़ी कंपनी में काम करता था। उसके अखलाक, नौजवान इतने भी अच्छे हैं, कभी कभी मैं देखता हूँ माशाल्लाह, उनको देखकर मुझे माशाल्लाह मेरा ईमान बढ़ता है, सही बोल रहा हूँ मैं? जी हाँ, कुछ नौजवान ऐसे हैं, बहुत सारे वाकयात हैं, मेरे ही स्टूडेंट भी हैं, 7 गरीबों को लेकर शादी किया हो अपने ही खर्चे में। अब्दुल अजीम साहब बैठे थे मस्जिद में, उनके वालिद आकर बोले, शेख मेरा बच्चा फलां कंपनी में काम कर रहा है, उसका ओनर यहूदी है। कौन? यहूदी। सुने नहीं, सुने हैं तो जल्दी निकल जाएंगे, टाइम बच जाएगा, यहूदी है, सुभान अल्लाह। और साल जब ख़त्म होता है ना तो एक मीटिंग होती है, उसमें सब आकर बोलते हैं ये साल में मैं क्या पाया क्या खोया, क्या बोलते हैं वो मीटिंग को अंग्रेजी में, क्या बोलते हैं जी? ये सारे साल में मुझे इंक्रीमेंट मिला, मैं ये सीखा, सबने बोला। यहूदी आकर स्टेज पर खड़ा हुआ, बड़ी बड़ी कंपनियों के मालिक हैं ये, आप जानते भी नहीं आप। उसने कहा पैसा, रुतबा, कामयाबी मेरे लिए छोटी है, ऐसी बहुत सारी कंपनियां मेरे पास हैं, अगर मैंने कोई चीज पूरे साल में मैंने पाया है तो ये बेंगलोर का नौजवान है। क्या जुमला है, क्या पाए आप? यहूदी ने कहा, अंग्रेजी में आप सुनो उसका जुमला, किस्सा बयान है, किस्सा बोलते, उनका ही जुमला रिपीट करना, आई वॉज हेटिंग इस्लाम एंड मुस्लिम, जब से पैदा हुआ तब से मुझे नफरत है मुसलमानों से,
मुझे नफरत है इस्लाम से। ये नौजवान के साथ एक साल में काम किया, इसके अखलाक, इसकी अमानत, इसको देखने के बाद राइट नो आई सल्यूट इस्लाम एंड मुस्लिम। क्या माना उर्दू में इसका, तुम्हें जो बोलना सो माना, क्या माना है जी? इसकी अखलाक को देखने के बाद, इससे मैं इतना मुतासिर हुआ हूं, यहूदी कह रहा है, आज मैं सलाम करता हूं इस्लाम को, मुसलमानों को मैं सलाम करता हूं। ऐ नौजवान बच्चों, दुनिया में यहूदी से बड़ा कोई दुश्मन नहीं है। अगर उसको अखलाक से मारा जा सकता है, किसी को भी अखलाक से मारा जा सकता है। अपने अखलाक अच्छे करो इंशाल्लाह, करेंगे, अपने अखलाक अच्छे करो, बहुत बड़ी बात है। पहली चीज मैंने क्या कहा, इखलास ना, इखलास। बीच में मैं मिसाल दे दिया, एक हदीस बहुत अच्छी हदीस, सिर्फ एक टुकड़ा तुम्हारे हवाले कर मैं आगे बढ़ जाता हूं। कुरान की एक आयत है, सूरह तौबा की आयत है, आयत का जुमला, पूरी आयत भी नहीं पढ़ता मैं, मेरे साथ आयत आप पढ़ लो, व रिज़वानुम मिनल्लाहि अकबर, व रिज़वानुम मिनल्लाहि अकबर। अब मैं नहीं बोलूंगा, इब्ने कसीर रहिमहुल्लाह ने एक जुमला कहा है अरबी में, मैं वो पढ़ता हूं, इन रिदल्लाहि अनहुम अकबर व अजल व आदम मिम्मा हुम फीहि मिनन नईम। अल्लाह की रजामंदी, अल्लाह हमसे राजी हो जाए, अल्लाह की रजामंदी ये जन्नत से बड़ी है। ये मेरा जुमला नहीं है, ये इब्ने कसीर का जुमला है। अब हदीस सही बुखारी और सही मुस्लिम दोनों में है, दोनों की हदीस पढ़ता हूं। अबू सईद खुदरी रावी हदीस है, जन्नती जन्नत में जाने के बाद अल्लाह से दुआ करो, अल्लाह हमें पहले मरहले में जन्नत में, हमें हमारे आबा व अजदाद को, हमारी जुर्रियत को अल्लाह दाखिल आता फरमाए। अल्लाह से दुआ करो, जन्नत में जाने के बाद अल्लाह सवाल करेगा जन्नतियों से, हल रदी तुम, राजी हो क्या भाई? अल्लाह अकबर, क्या भाई जन्नत से राजी हो? हल रदी तुम, ये रब का ये जुमला देख के पढ़ रहा हूं हदीस, हल रदी तुम, क्या तुम जन्नत से राजी हो? तो पूरे जन्नती कहेंगे अल्लाह क्यों नहीं, तूने हमें वो सब कुछ दिया है जो तूने मखलूक में किसी को नहीं दिया। अब अल्लाह का जुमला सुनो, अला उअतीकुम अफ़ल मिन ज़ालिक, अला उअतीकुम अफ़ल मिन ज़ालिक, क्या जन्नत से बड़ी चीज तुम्हें दू, इससे अफजल चीज तुम्हें अता करूं? कहेंगे जन्नत से अफजल क्या है? अभी हदीस बुखारी की, उहिल्ला अलैकुम रिज़वानी फला अस्क़तु अलैकुम बादहु अबदा। वो चीज क्या है मालूम, मैं अपनी रजामंदी तुम्हारे ऊपर हलाल करता हूं, आज के बाद मैं कभी तुमसे नाराज नहीं होऊंगा। सुभान अल्लाह, कोई भी काम करो जिंदगी में, दावत से लेकर, इमामत से लेकर, खिताबत से लेकर, खिदमत खल्क से लेकर, हमारा मकसद होना चाहिए इखलास, अल्लाह की रजामंदी, दुनिया को राजी करना कभी हमारा मकसद इंशाल्लाह। एक हदीस ये भी, तुम्हें मरते दम तक मुझे याद करते इंशाल्लाह, ये जो हदीस बोल रहा हूं, कब तक बोल रहा हूं, हमेशा तुमको काम आएगी। मेरे एक उस्ताद, अल्लाह इंतकाल हो गए, अल्लाह उनकी मगफिरत फरमाए, वो एक आखिरी दिन हमारे क्लास का लास्ट दिन, हमें बार बार पूछे शेख एक नसीहत करो, नसीहत करो, नसीहत, 12 साल पढ़ने के बाद आखिरी दिन है हमारा। इनके भी उस्ताद रहेंगे, अब्दुल अजीम साहब के उस्ताद, अहमदुल्ला कुरैशी साहब के उस्ताद, नूरुल हसन साहब के उस्ताद, अब्दुल्ला जौलम साहब के उस्ताद, बहुत बड़े आदमी, शेख अल्बानी के स्टूडेंट। हमने उनसे पूछा तो उन्होंने एक जुमला कहा, मेरी नसीहत यह है ऐसी जिंदगी गुजारो तुम पर कोई उंगली ना उठाए। क्या बोले, क्या बोले जी? अल्लाह उन गरीक रहमत करे उनको। जब भी कोई गलती होती है, कोई हमें टेढ़ी निगाह से देखता है, मुझे उस्ताद याद आते, ऐसी जिंदगी गुजारो कोई तुम पे उंगली ना उठाए। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। कुछ भी करो, इमामत करो अच्छे से करो, कोई उंगली ना उठाए, खिताबत करो अच्छे से करो, कोई उंगली ना उठाए, कारोबार करो अच्छे से करो, कोई उंगली, पूरी जिंदगी इसमें आ गई। बड़े लोगों की बातें बड़ी होती हैं, सुभान अल्लाह, बड़ी होती हैं। ये हदीस आपको जिंदगी भर याद रहेगी, ये मेरे दिल के बड़े करीब हदीस है, बुखारी में भी है और मुस्लिम में भी, लिख के रख लो इसे इंशाअल्लाह, लिख के रख लो। सही इब्न हिब्बान, हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा, एक रिवायत इसकी वहां भी है, जो मैं पढ़ रहा हूं वो सही इब्न हिब्बान की है, रावी हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा है। अल्लाह के रसूल सल्लम ने फरमाया, तकरीबन टाइम हो चुका है, 5:45, क्या बोलते हैं नहीं जी, रोकते हैं जी, क्या बोलते हैं मतीन, अब्दुल मतीन जी, कंटिन्यू करेंगे,
इंशाल्लाह वो मारूफ का माना बाकी है, मुनकर का माना बाकी है, जी हाँ, और एक इनाम 90% इनाम बाकी है वहां का, 10% में रह गए बेचारे वो। एक अच्छा सा कलम खरीद के लाओ जाकर इंशाल्लाह, ला जाओ करो, जा करो, देना है तो देना ही है, इससे बेहतर होना, ये लो मतीन इसको लेके जाओ, इससे बेहतर, ये पुराना हो गया उनको नया देंगे हम इंशाल्लाह, इससे बेहतर हो, कितने भी पैसे हो लेकर आओ, बस सुनना चांदी नहीं रहना उसमें जी। खाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतर की बोतल दे देंगे वो भी बात से नहीं, पेन वादा किए हैं, पेन कलम बहुत बड़ी चीज़ है, हथियार है वो देंगे इंशाल्लाह। क्या जी, इतर होना, कलम होना, कलम होना, सुभान अल्लाह। खाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हदीस लिखो ये जिंदगी में तुम्हारे फ्रंट पेज पर रहना हदीस, कभी भी कोई भी कापी हो तुम्हारी, सोशल की, साइंस की, आईपीएस की, कोई भी, उसमें ऊपर लिख के रखना हदीस। अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मनिल तमस्सा रिदल्लाह बिसखतिन नास, बाद में मैं लिखूंगा यह हदीस यहां, ठीक है इंशाल्लाह, खाली अब तर्जमा लिख लो। जो आदमी अल्लाह की रजामंदी चाहता है लोगों को नाराज करके, ठीक है, मेरे तरफ देखो, मेरे तरफ देखो, सुन लो फिर छोड़ूंगा फिर लिखो। जो आदमी अल्लाह की रजामंदी चाहता है लोगों को नाराज करके, समझ में आया इतना? अरे आया नहीं आया? नहीं आया तो हाथ उठाओ भाई। जो आदमी अल्लाह को राजी कर रहा है लोगों को नाराज करके, जी हां, एक दोस्त आगे बोलता, हजरत जरूर आना तुम्हें शादी को, नहीं आए तो देखो बात छोड़ डालता तुम्हारे से। आखिरी शादी में गए, सारी हदीसों का मजाक, सारी सुन्नतों का मजाक, क्या बोलते हैं अंग्रेजी, मिक्स गैदरिंग मैन एंड वीमेन, सारा इख्तलात मर्द व जन, बेपर्दगी, फहाशी और यानियत, सब कुछ है। एक तरफ मेरा दोस्त है, बगैर खाना खाए के चला गया तो नाराज हो जाएगा, एक तरफ अल्लाह है, अगर वहां मैं रुका तो मेरा अल्लाह नाराज हो जाएगा, मुझे क्या करना चाहिए? क्या करना चाहिए? करते क्या? होता नहीं, होता नहीं, होता। जो अल्लाह की रजामंदी चाहे लोगों को नाराज करके, मनिल तमसा रिदल्लाह बिसखतिन नास, हर मसाले में, ये अल्लाह का वादा है, रजी अल्लाह अन व अर्दन नास अन, ये लिख के रखना। ये मेरी जिंदगी में 40 पर 2 साल से ज्यादा उम्र है, पूरी जिंदगी में मैंने देखा है ये, अल्लाह तो राजी होगा ही, जो नाराज हो गए ना लोग उनको भी अल्लाह राजी कर देगा, ये अल्लाह का वादा है, अल्लाह तो राजी होगा ही। आप अल्लाह के लिए जिनको नाराज करके हैं, ये अल्लाह का वादा है, अल्लाह उनको भी राजी कर देगा इंशाल्लाह। समझ में आई बात? आई समझ में? अगर नहीं आई बेटा, समझ में आई अल्हम्दुलिल्लाह, इनको आई तो सबको आई, समझ लो। सेकेंड जुमला हदीस का, ओमनिल तमसा रदन नास भी सकतिल्ला, उल्टा, अगर कोई अल्लाह को नाराज करके लोगों को राजी करे। मुतवल्ली साहब एक बार ऐसा हुआ हमारे साथ, सुन लो ये वाकया, जल्दी समझ में आते हैं तुम्हारे अंदर। पूरे बेंगलुरु के बड़े बड़े मस्जिदा जितने भी थे नहीं, सारे मस्जिदों के इमामों को फिर्जटाउन में एक जगह जमा करे, जमा करने वाले लोग केस ऑफिसर्स, आईपीएस ऑफिसर्स मुसलमानों में, और जमा करके, मैं भी उसमें से एक, जमा करके पूरे बड़े बड़े बड़ी बड़ी मस्जिदें सारी बेंगलुरु की, बोले मौली साहब आप आपस में बात करो, इख्तिलाफात ये रूम में हल कर लियो, 2 दिन लड़ती, 3 दिन लड़ती, 10 दिन लड़ती, लड़ो, उसके बाद एक जगह जमा हो जाओ ताकि कौम जमा हो जाए। मकसद अच्छा था नहीं? समोसे पूरियां क्या होना रखे, सब खाए, कोई भी लड़ा नहीं, एक आलिम भी लड़ा नहीं, कोई भी नहीं लड़ा, एक भी इख्तिलाफी उमूर नहीं। एक ऑफिसर 30 साल से सालार में लिख रहे हैं, एडिटर भी हैं वो, उन्होंने एक सवाल किया, मुझे एक सवाल है, आप सभी जवाब देना। हो क्या सवाल है? औरत मस्जिद को की नहीं आना। सवाल क्या? दरवाजे बंद हैं उसमें ये चल रहा है, औरत मस्जिद को क्यों नहीं आना? तो उनसे पूछा, हम खामोश हैं, हम तो लाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। वहां पूछा गया तो एक बड़ी मस्जिद, आज मान लीजिए पूरे बेंगलुरु की सबसे बड़ी मस्जिद है वो खतीब साहब उठे, उन्होंने कहा हम अपनी औरतों को जमात में लेकर जाते हैं, मस्जिद लाना कोई जरूरी नहीं है, इल्म जमात में भी मिलता है, फला अपनी दलीलें दिए वो, हम खामोश भाई, बोलेंगे तो बदनाम। उन्हीं की जमात का एक दूसरा खतीब उठा,
उसने कहा क्या सिखाते हैं जमात में, खुलौज भी रबिल फलक खुलौज भी रबिन नास, क्या इल्म देते हैं जमात में, यही इल्म होता है। इसीलिए औरतें न्यूज चैनल में आकर बड़े बड़े उलमा की धज्जियां उड़ा देती हैं, उन्हें दीन की अहमियत नहीं, वो मस्जिद को कम पुलिस स्टेशन को ज्यादा जाना चाहती हैं। ये हालत आज है औरतों की, बात यहां तक आ गई, हम खामोश, कोई भी बोल ही नहीं रहा है हमारे, वो ही आपस में बात कर रहे हैं। अल्लाह की कसम मस्जिद में खड़के बोल रहा हूं, सारे उलमा सारे मकतबे फिक्र के एक ही जुमला बोले, हमारी भी ख्वाहिश है औरत मस्जिद को आए, मगर एक जुमला उनका सुनो, आप सिर्फ कार की एक टायर पे मेहनत कर रहे हैं और टायरों पर भी मेहनत करो, घर तक सोच लेकर जाओ, ये समझ में आएगा। यानी हमारे चाहने से कुछ नहीं होता। वो और एक जुमला उनका, हम तैयारी करके आते हैं सूद के बारे में बोलने के लिए, सामने कोई जिम्मेदार ऐसा बैठा है वो सूदी कारोबार कर रहा है, हम मिंबर पे बैठ के टॉपिक बदल लेते हैं, वरना हम बदल दिए जाएंगे। जी हां, एक जुमला भी बनाकर नहीं बोल रहा हूं, ये हुआ वहां पर। अल्लाह को राजी करना अगर मकसद हो, हर जुमा एक मस्जिद बदलेंगे इंशाअल्लाह ताला, हर जुमा एक मस्जिद बदलेंगे। ये पहली शर्त है दाई के लिए, इखलास हो, अल्लाह की रजामंदी हो। जी हां, वक्त हो चुका है। दूसरी शर्त, चलिए जल्दी जल्दी चलते हैं, बल्कि मैंने ये पहले ही कह दिया आपसे, इल्म हो। दूसरा क्या हो, लिख लीजिए, इल्म हो। बगैर इल्म के दावत नामुकम्मल है। मैंने कुछ बातें इल्म के ताल्लुक से आपके सामने बता दिया है। अल्लाह ताला हमारे दुआत को दोनों तरह का इल्म अता फरमाए, अल्लाह इल्म शरई भी अता फरमाए, इल्म अकली भी अल्लाह अता फरमाए, दोनों इल्म अता फरमाए। आपसे भी मेरी गुजारिश, आप किसी भी चीज़ में दावत देना चाहते हैं, आप इल्म हासिल कीजिएगा इंशाल्लाह। दो हो गया, तीसरी चीज़ अमल हो। क्या होना चाहिए, ये बड़ा मसला है। आलिम दाई अगर बेअमल है, कभी उसकी दावत में असर नहीं आएगा, ये सबसे बड़ा मसला है। जी अगर खुद बोलता है नमाज पढ़ो और खुद बेनमाजी है, तो कभी उसकी अमल में जो है, उसकी कौल में, उसकी दावत में कभी असर नहीं आएगा। खाली एक छोटी मिसाल देकर आगे बढ़ जाता हूं। जी 45 तो नहीं खत्म कर सके, 5-6 पे खत्म कर लेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। छोटी सी एक मिसाल, इसी किताब में है मिसाल, मैं बोलूंगा तो आप बोलेंगे आप कौन बोलते हो, ये शेख अल्बानी बोलते हैं तो अहमियत तो देंगे आप, इब्ने उसैमीन कहते हैं तो अहमियत तो, इन्होंने एक मिसाल दी है अब्दुर्रहमान इब्नुल जौजी रहिमहुल्ला की। किसकी मिसाल बोलो, अब्दुर्रहमान इब्नुल जौजी रहिमहुल्ला, दिमश्क की जामिया मस्जिद के खतीब, दिमश्क की जामिया मस्जिद के खतीब, जुमा के दिन महीने में एक मरतबा दिमश्क की जामिया मस्जिद में दर्स होता है इनका। इब्ने उसैमीन बिन बास कहते हैं आलाफ, हजारों में लोग आते, कितने में लोग, बहुत रोते, बहुत असर था इनकी जबान में। दाई ना, दाई क्या औसाफ, बड़ा बड़ा असर था अब्दुर्रहमान इब्नुल जौजी रहिमहुल्ला की जबान में। एक दिन दर्स देकर गए, एक गुलाम आया, कौन गुलाम, वो जमाना गुलामी का था, कहा हजरत तुम्हारी जबान में बड़ी तासीर है, मेरा आखा बहुत मारता है, बहुत जुल्म करता है, आइंदा जो जुमा होगा जिसमें आप दर्स देंगे, गुलाम आजाद करने के बारे में दे दीजिए, मुझे पूरी गारंटी है मेरा आखा आजाद कर देगा मुझे। अल्हम्दुलिल्लाह, जी समझ में आई बात। दूसरा जुमा आया जो दर्स का, एक महीने के बाद, तो अब्दुर्रहमान इब्नुल जौजी रहिमहुल्लाह बड़े इससे, गुलाम आकर बैठा, आज कौन सा दर्स होगा, कौन सा होगा, कौन सा बेटे, गुलाम आजाद करने का दर्स होगा, नहीं बोले दर्स, नहीं दिए दर्स। दूसरा जुमा, तीसरा जुमा, चौथा जुमा, ये यकीन कर लिया हमारी कौन सुनती, मौली साहब गरीबां की कहां सुनती, उचकुन तभी मालदार बोलते तो फौरन कर लेते, बराबरिश नहीं क्या भाई, बोले तो भी अटकती, नहीं बोले तो भी अटकती। जी कहां सुनते हैं, गुलाम ये सोच लिया कि हमारी बात कहां चलेगी, इतने बड़े आलिम। कुछ महीनों के बाद शेख ने दर्स दिया, उसी टॉपिक पर दिया, और गुलाम सिर्फ आखा को देखता रहा, वो रोता रहा पूरे दर्स में रोता रहा वो आखा, इसलिए कि जबान में तासीर थी, अल्लाह ने बड़ी तासीर दी थी। वही बात दो लोग बोलते हैं, एक आदमी की जबान में बड़ी तासीर होती है, वही बात दूसरे बोलते हैं वो तासीर नहीं आती, बड़ी तासीर थी जबान में। जैसे ही मजलिस खत्म हुई, वो बुलाया और अल्लाह को गवाह बनाकर कहा तुम आजाद हो आज। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। फौरन गुलाम आजाद होने के बाद, एक तो खुशी थी,
फौरन शेख के पीछे पीछे गया, अब्दुर्रहमान इब्नुल जौजी रहिमुल्लाह के पीछे। कहा, शेख इतने महीने क्यों लगा लिए, कब मैंने कहा और अब कब आपने दर्स दिया है? शेख ने जो जुमला कहा, जानते हैं क्या था जुमला? पैसे नहीं थे। क्या जुमला? क्या जुमला? इतने पैसे जमा कर सकूं कि खरीद कर मैं खुद गुलाम को आजाद करूं, बाद में उस टॉपिक पर दर्स दूं, ये मेरा उसूल है। वो खरीद कर दर्स देने के, खरीदने के पैसे नहीं, वो जमाने में इतने महीने चले गए। अल्लाह हू अकबर। अमल अगर रहेगा तो दावत में असर रहेगा। दाई के औसाफ में एक बड़ी अहम सिफत है, आप अमल अपने अंदर लेकर आइए। कितनी बातें हुई, क्या क्या हुई? इखलास, इल्म, अमल। तीस चौथे नंबर पर दाई के औसाफ में दर्द होना चाहिए। क्या जी? क्या होना चाहिए? दर्द होना चाहिए। इन हिंदू कैसा बात करते जी हमें, हाँ? काफिर, जाहिल, क्या हमारे जुमले हैं। पैगंबरों को देखो, पैगंबर सामने वाली कौम को कैसा बात करते हैं। कोई एक बताओ आप में से, पैगंबर कैसा बात करते थे कौम को? कोई एक आप में से? हम कैसा बात करते हैं? पैगंबर कैसे बात करते थे? या कौम, ऐ मेरी कौम, كذبت قوم نوح المرسلين اذ قال لهم اخوهم نوح الا تتقون। ऐ मेरी कौम, ऐ मेरी कौम, ऐ मेरे भाइयों, ऐ, यही जुमले पैगंबर की जबान से निकलते। मेरे नबी ने कहा, मेरी और तुम्हारी मिसाल ऐसी है, एक आदमी आग जलाया है, उसके अतराफ पतंगे उसमें गिरना चाहते हैं, वो हटा रहा है। मैं ऐसे ही हूं, तुम्हारी कमर को पकड़कर जहन्नम से बचाना चाहता हूं और तुम हो के उसमें गिरना चाहते हो। यह दर्द जब तक तुम्हारे अंदर नहीं आएगा, तुम्हारे अंदर दाई के औसाफ नहीं आ पाएंगे। तुम ना एक मिसाल देता हूं मैं, वो दर्द ला लो, लाएंगे। قالت, कुरान, अभी कुरान पढ़ रहा हूं। قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم। एक चूंटी ने कहा, अय मेरी चूंटियों, भाइयों, अंदर चले जाओ, दाखिल हो जाओ अपने घरों में, मसाकिन में, कहीं ऐसा ना हो कि सुलेमान तुम्हें रौन दे। चूंटी के दिल में अपनी कौम का दर्द है, वो दर्द तुम अपने अंदर लेकर आ जाओ कि मेरी कौम कहीं बर्बाद ना हो जाए, मेरी कौम कहीं हलाक ना हो जाए। मेरे उस्ताद मोहतरम अब्दुल्ला जौलम, आपको पहला दर्श शायद कल दिए हैं ना, तो वो कल बोले नहीं बोले मालूम नहीं, मैं तुम्हें बोलूंगा इंशाल्लाह। दुनिया में सबसे बड़ा जालिम कौन जी? कौन सबसे बड़ा जालिम? शेख अगर बोले हैं तो आप बोल सकते हैं, या तो आपने सही से सुना नहीं है। कैसे भी उन्हें जालिम हो जाता है जी? सबसे बड़ा जालिम तुम्हारे पास नहीं, अल्लाह के पास कौन है? बोलो बोलो। अब मैं कुरान पढ़ू, अल्लाह ने जो कहा पढ़ू। ومن ظلم ممن كتم شهادة عنده من الله, उससे बड़ा जालिम कौन है? अल्लाह कह रहा है, जो शहादत, जो तौहीद अल्लाह ने उसे अता फरमाई है, उसे वो छुपा लेता है, उसकी दावत नहीं देता है, दूसरों को नहीं पहुंचाता है, इससे बड़ा जालिम दुनिया में नहीं है। कौन कह रहा है ये? चलो अब और जरा खोलते हैं इसको। मेरी तरफ देखो प्लीज, मेरी तरफ देखो। वो लोग ज्यादा से ज्यादा हमारी दुनिया बर्बाद कर रहे हैं, नहीं सही है गलत है? दुनिया आरजी है, चंद दिनों की है, हम उनकी आखिरत बर्बाद कर रहे हैं। कौन बड़ा जालिम? अरे बोलो जी, कौन बड़ा जालिम है? माशाल्लाह, अल्लाह जजाए खैर दे। अब्दुल मतीन भाई, तुम्हारा इनाम आ गया है, माशाल्लाह जी। वो हमारी दुनिया बर्बाद कर रहे हैं, हम उनकी आखिरत बर्बाद कर रहे हैं जो हमेशा रहने वाली है। कौन बड़ा जालिम है? अरे बोलो जी। अल्लाह ताला वो दर्द हमारे अंदर अता फरमाए, वो सोचने की सलाहियत अल्लाह हमें अता फरमाए। आखिरी बात इसी के अंदर इंशाल्लाह, बल्कि दो बातें हैं, एक आयत पढ़ूंगा, एक बात बोलूंगा। दाई के औसाफ में नरमी लेकर आओ इंशाल्लाह, ठीक है? लाएंगे नरमी, लाएंगे। सबसे पहले ये घर से शुरू करना, माँ बाप से शुरू करना। ये जिंदगी में कभी कोई आप में से, सारे नौजवान हैं इल्ला माशाअल्लाह, वालिदैन के साथ कभी जोर से बात नहीं करना। कौन इस पे अमल करेंगे, हाथ उठाओ। अल्लाह जजाए खैर दे आपको। मेरे रब ने पारा नंबर 15 सूरे बनी इसराइल में माँ बाप से बात करने के 5 तरीके बताए हैं। कितने? वक़दा रब्बुका अल्ला तअबुदु इल्ला इय्याहु वबिलवालिदैन इहसाना इम्मा यबलुगन्न इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा। पहला तरीका, फला तक़ुल लहुमा उफ़,
कभी उनको उफ ना बोलो। इब्ने अब्बास कहते हैं किसी को डांटने के लिए अरबी में यह छोटा लफ्ज है, अगर इससे छोटा होता तो अल्लाह वो बोलता। कभी मां बाप को उफ नहीं बोलना इंशाल्लाह। अरे बोलो, डरते जी तुम्हारे मां बाप, क्या पकाए तो मेरा बच्चा राजी होता है, कौन सा सालना पकाई तो मेरा बच्चा राजी होता है, कौन से सालन से मेरा बच्चा नाराज। तुम्हें देख के घर में पकवान पकता है, तुम्हारे हिसाब से घर में खाने पकते हैं, तुम खुश तो मां खुश, तुम नाराज तो मां नाराज। वला तनहर हो मां, कभी झिड़को नहीं मां बाप, अल्लाह बोल रहा है जी जी खामोश बैठो जी, कभी नहीं बोलना, कभी झिड़को नहीं। कितने हुए वकुल लहुमा कौलन करीमा, कभी भी नरम बात करो, ये नरमी में सबसे पहला मां बाप का। वक्फिद लहुमा जनाह जुल, इसे बोलते जनाह, हाथ रखो ना इधर हाथ रखो तो कंधे, अपने दोनों कंधों को झुका लो मां बाप के सामने, आइंट के सीना दिखा के नहीं। चार दिन जिम को जाने के बाद सीना और बाइसेप, ये वालिद को दिखाने के लिए नहीं है, अपने आप को झुकाओ, परिंदा जैसे परों को झुका लेता है, और हमेशा उनके लिए दुआ करो। वकुर रब्बिरहम कमा रब्बयानी, अल्लाह हमें इस पे अमल की तौफीक अता फरमाए। फिर इसके बाद आप अगर दाई बनना चाहते हैं अपनी जबान में नरमी लेकर आओ इंशाल्लाह, अल्लाह हमें नरम बनाए, अल्लाह हमें नरम बनाए। शेखी का एक जुमला में कहता हूं, बादशाह हारून रशीद हैं, बादशाह वक्त के बादशाह हैं, एक आदमी आलिम आते उनके दरबार में, सामने खड़े होकर आप ऐसे हैं, आप फला हैं, आप में ये खराबी है, जोर जोर से, वो भी आलिम थे वो हारून रशीद साहब, उन्होंने एक जुमला कहा, ना तुम मूसा से बेहतर हो और ना मैं फिरौन से खराब हूं। क्या जुमला, जरा जोर से, अभी जरा जोर से, जब अल्लाह ने मूसा से कहा फिरौन से भी नरम बात करो, जब अल्लाह ने मूसा से कहा फिरौन से भी बात करो तो नरम करो, तो दुनिया में किसी से भी बात करो नरमी रखो इंशाअल्लाह ताला, इंशाअल्लाह। हम ये दर्स दे रहे हैं, जुमा के खुतबे दे रहे हैं, हम जो सुन्नत है उस पर अमल करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि आपके जहन में बैठे, इसलिए कभी जोर से आवाज करते कभी नरम, वरना आप जो दावती काम करेंगे जितनी नरमी लाओगे उतना फायदा पहुंचेगा इंशाअल्लाह। अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। एक आयत इब्ने उसैमीन कहते हैं, खुस हाजिहिल आयत इमामन, अरबी में लिख लो जुमला, ये खुद लिखो, मतीन लिखो इसे ऊपर, खुद हाजिहिल आयत इमामन, इस आयत को इमाम बना लो। अल्लाह अकबर, किसको इमाम बनाना है, कुरान की एक आयत, इस पर मैं अपना दर्स खत्म करूंगा, एक घंटा मुकम्मल हो गया। इस आयत को इमाम बना लो, अल्हम्दुलिल्लाह, खुद हादिहिल आयत इमामन, आप में का हर बच्चा लिखेगा यह आयत को इंशाल्लाह। लिखो दाई के औसाफ के लिए बेहतरीन आयत, खुदिल आफ लिखो, सब लिखना है ये खुदिल आफ, अगर लिख लिए हैं तो हां बोलो, आगे बढ़ता हूं। वामुर बिल उर्फ व आरिज व आरिज व आरिज ज़ाद है, व आरिज अनिल जाहिलीन, खुदिल अफ वामुर बिल उर्फ व आरिज अनिल जाहिलीन, खुदिल अफ एक बार और, वामुर बिल उर्फ व आरिज अनिल जाहिलीन, हमेशा माफी को अपनाओ। पहला माना क्या है, माफ करो, दाई बनना चाहते हो जो तुम्हें सताया है उसे माफ कर दो, जो तुम्हारे खिलाफ बोलता है उसे माफ कर दो, अगर ये नहीं ला सकते तुम दाई नहीं बन सकते। माफी को अपनाओ, अफ का माना क्या है, माफी, माफ करो, लोगों को माफ करने की आदत डालो। इससे बड़ा क्या हो सकता है कि किसी आदमी की बीवी पर कोई इल्जाम लगा दे, यहां तो हालत यह है अगर मां भी बीवी के खिलाफ बोले तो लड़ लेते हैं हम। जी हां, मेरे नबी की बीवी पर एक आदमी इल्जाम लगाया, मेरे नबी एक महीने तक तड़पते रहे, एक महीने तक तड़पते रहे, इल्जाम लगाने वाला मरा, उनके बेटे आए, कहा तुम्हारा लिबास दे दीजिए उसमें मैं दफनाऊंगा, माफ कर दिए नबी, उतार कर लिबास दे दिए, कहा आप ही जनाजे की नमाज पढ़ा दीजिए, हजरत उमर ने कहा मत पढ़ाओ इसकी जनाजे की नमाज, ये मुनाफिकीन का सरदार है। अल्लाह के रसूल उमर, अल्लाह ने कुरान में कहा 70 मरतबा भी इस्तिगफार करोगे माफ नहीं करूंगा, मैं इसके लिए 70 से ज्यादा करूंगा। कौन आदमी, जो हजरत आयशा पे इल्जाम लगाने वाला, जिना का इल्जाम लगाने वाला,
माफ करने का जज्बा आला जरफी पैदा करो। मिसालों के लिए टाइम नहीं, खुदिल आफ, माफी का जज्बा लाओ। अल्लाह मुझे ये तौफीक अता फरमाए, अल्लाह आपको ये तौफीक अता फरमाए। वामुर बिल उर्फ, नेकी का हुक्म देते रहो, दावत इल्लाह का काम करते रहो। दूसरा हो गया वह आरिद अनिल जाहिलीन, आप जब काम करोगे तो जाहिल आते रहेंगे, तुम्हें सताते रहेंगे, उनसे मुंह फेरो, उनकी तरफ तवज्जो ना दो, अपना काम करते रहो। ये अल्लाह का हुक्म है। अल्लाह से मैं दुआ करता हूं, अल्लाह अज़्ज़ व जल दुआत के औसाफ हमारे अंदर पैदा फरमाए। अल्लाह इस बेहतरीन काम में भी नबी करीम सल्लम को रोल मॉडल बनाने की अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए, हमारे काम में इखलास अता फरमाए, इल्म के साथ अमल के साथ अल्लाह हमें यह काम करने की तौफीक अता फरमाए। इसके बाद ये जिम्मेदारों के लिए मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ, एक बड़ी अच्छी मजलिस, इल्मी मजलिस, दावती मजलिस का आपने इनेकाद किया है। अल्लाह से मैं दुआगो हूँ, अल्लाह ताला जिम्मेदारान को इसका अजर जजील अता फरमाए, दुनिया आखिरत में अल्लाह इसका बदला अता फरमाए। आने वाले बच्चे बुजुर्गान यहाँ जो बैठे हुए हैं, आपसे, आपके लिए भी मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ, ये वक्त जो आप लगा रहे हैं अल्लाह ये वक्त में बरकत अता फरमाए, दुनिया व आखिरत में अल्लाह इसे कामयाबी का जरिया बनाए। आमीन व सल्लल्लाहु अला नबी करीम। आखिरी एक काम मेरा बाकी है, भाई आ जाएं आप। इस पूरे मजलिस में सबसे बुजुर्ग कौन है, जरा वो भी सामने आ जाएं। जी हाँ, आप आ जाएं हजरत। माशाल्लाह, साथ में छह दिया आप जवाब, अल्लाह आपको जजाए खैर दे। आप अपने हाथों से इन्हें दे दीजिए। माशाअल्लाह, अल्लाह आपको खैर व बरकत अता फरमाए। बारकल्लाहु फीकुम, सुबहानअल्लाह। जी अल्लाह से मैं दुआ करता हूँ एक बार और, अल्लाह ताला यही इल्म का जज्बा हमारे सब में अल्लाह रखे। आमीन व सल्लल्लाहु अला नबी करीम। अस्सलाम। बोलिए मारूफ, देखो छोड़ रहे हैं लोग, मैं जाना चाह रहा हूँ। जी हाँ, क्या बोलते हैं मारूफ का माना क्या है? चलिए बात सही कह रहे हैं शेख हमारे। जी जी, मारूफ का माना क्या है, मुनकर का माना क्या है? मतीन चले जाओ, वहां लिखो इसका माना। ठीक ठीक ठीक, जजाकल्ला खैर, बारकल्लाहु फीकुम। अभी मैं इबारत पढ़ता हूँ, ठीक है? ये इबारत पढ़ता हूँ जो मारूफ का माना क्या है, मुनकर का माना क्या है। ये दुनिया के तीन बड़े उलमा हैं, शेख अल्बानी, शेख इब्न उसैमीन, शेख बिन बाज, इन्होंने क्या कहा है वहाँ लिखा जाएगा, तर्जमा भी कर देता हूँ, लिख लीजिएगा इंशाल्लाह, ठीक है। अल मारूफ कुल्लु मा अरफहु शरअ, कुल्लु मा अरफहु अरफहु शरअ व अकरहु मिन अल इबादात अल कौलिया वल फ़िअलिया अल ज़ाहिरा वल बातिना। लिखना जी इसे, ये लिखना, ये इल्मी बात है, ये इल्मी बात, लिखना भी इसे, याद भी करना, आइंदा जिंदगी में कोई पूछे ये तीनों उलमा के हवाले से बोलना। ये बात मेरी नहीं है, ये बात इन लोगों की है। अल मारूफ कुल्लु मा अरफहु शरअ, लिखे भाई लिखे, वो अकर्रहु मिन अल इबादत। चलिए उसका उर्दू माना बोल देता हूं मैं। मारूफ उसे बोलते हैं शरीयत ने जिसे पहचाना है और शरीयत ने कहा है कि यह इबादत है, चाहे वो कौली हो, जबान से बोली जाने वाली, या अमल से की जाने वाली, जाहिरी हो या बात। इतना लिख लीजिए इंशाल्लाह, मैं समझाने आऊंगा, बड़ा टाइम लगेगा, जरा लिख लीजिए जो लिखा गया है, लिख लीजिए। शरीयत ने जिसे मारूफ कहा, इतना लिख लीजिए आसानी के लिए, शरीयत ने जिसे मारूफ कहा और उसे इबादत कहा, यह मारूफ है। कुल्लु मा अरफहु शरअ व अकर्रहु मिन अल इबादात, इसको लिख लें इंशाल्लाह, ठीक है? ठीक है, मैं जानता हूं तुम्हारे चेहरे बोल रहे हैं पूरा समझ में नहीं आया। जी द फेस इंडेक्स ऑफ द माइंड, जी हाँ, बोलते नहीं अंग्रेजी जबान वाले, सूरत बबी हालत न पुरस, फारसी में कहते हैं सूरत देख बा हालत पूछ न को, समझ ले तुझ। जी फेस इंडेक्स ऑफ द माइंड बता रहा तुम्हारा चेहरा, ये कंप्लीट समझ में नहीं आया, आ जाएगा इंशाल्लाह ताला। लिख लीजिए इसको, मुनकर कुल्लु मा अनकरहु शरअ, अल्लाहु अकबर, शरीयत ने जिसका इनकार किया वो मुनकर, अल्लाहु अकबर। शरीयत ने कहा शिरक हराम है, मुनकर, इनकार किया ना। शरीयत ने कहा चोरी हराम है, वो मुनकर। शरीयत ने कहा झूठ हराम है, वो मुनकर। मा अनकरहु शरअ, शरीयत ने जिसका इनकार किया वो मुनकर। शरीयत ने जिसे मारूफ कहा वो मारूफ, सुभान अल्लाह, जिसका इकरार किया वो मारूफ। अल्लाह से दुआ है
अल्लाह ताला हमें इसकी पहचान अता फरमाए। आमीन व सल्लल्लाहु अलैहि नबी करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।